हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल द पंजाबन ब्यूटी। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ एक रिव्यू शेयर करने जा रही हूँ एक हेयर ऑयल का, जो है फ्रॉम नेचर श्योर हेयर ग्रोथ ऑयल। और ये सीरियसली काफ़ी अच्छा हेयर ऑयल है और मैं इसको यूज़ कर रही हूँ लास्ट वन मंथ से यूज़ कर रही हूँ। वीक में एक बार, यानी कि मैंने इसको 4 बार ऑलरेडी यूज़ कर लिया है और इसके रिज़ल्ट आप खुद ही देखिए। अब देख रहे हैं मेरे हेयर इतने ज़्यादा ग्लॉसी शाइनी लग रहे हैं और मेरे हेयर ना काफ़ी ज़्यादा लाइट इन टेक्सचर है, हैवी नहीं है, थिन है। लेकिन इस ऑयल को अप्लाई करने के बाद मुझे मेरे हेयर में थिकनेस फील हो रही है। इतनी ज़्यादा नहीं, लेकिन हो सकता है टाइम के साथ और भी ज़्यादा अच्छे इसके रिज़ल्ट मिले। लेकिन अभी तक जो इसके रिज़ल्ट्स हैं इतने अच्छे हैं। आप देख रहे हैं, अभी मैंने अपना हेयर वॉश किया है इस हेयर ऑयल को लगाने के बाद, और मैंने कंडीशनर भी अप्लाई नहीं किया है क्योंकि मुझे लगा ही नहीं। मैंने सोचा चलो एक बार देख लेते हैं। बिना कंडीशनर के हेयर वॉश करके ओनली शैम्पू अप्लाई किया है और आप देख सकते हैं दैट शाइन। ये देखो, इतना ज़्यादा ग्लोसी शाइनी हो गए हैं। और कई बार होता है ना, हेयर शाइनी होते हैं लेकिन अजीब तरीके से हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा लाइट। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मुझे काफ़ी ज़्यादा खुद को फील होता है जब आपके हेयर थिक लग रहे हो ना। जैसे हम स्ट्रेट करवा के आते हैं ना, स्ट्रेटनर से स्ट्रेट करते हैं, तब हमारे जो लाइट हेयर होते हैं वो थिक फील होने लग जाते हैं ना। तो सेम वैसा ही मुझे लग रहा है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा। और शाइन तो आप देख ही रहे होंगे बहुत ज़्यादा यार, सीरियसली अमेजिंग हेयर ऑयल है। और ये है फ्रॉम नेचर श्योर हेयर ग्रोथ ऑयल और इसमें काफ़ी सारी जड़ी बूटियाँ वगैरह है। सो चलिए डिटेल में मैं आपको बता देती हूँ। और इसकी आउटर पैकेजिंग कुछ इस तरीके की थी और ये है इसकी इनर पैकेजिंग। और इसकी जो फ्रेगरेंस है ना, जड़ी बूटियों टाइप की फ्रेगरेंस है, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है, बहुत ज़्यादा माइल्ड है, काफ़ी अच्छी है। आप इसको बेयर कर सकते हैं। सो मैं इसको अप्लाई कर लेती हूँ रात में और छोड़ देती हूँ पूरी रात के लिए, और नेक्स्ट डे मॉर्निंग में अपने हेयर वॉश कर लेती हूँ। और वीक में सिर्फ एक ही बार अप्लाई कर पाती हूँ क्योंकि मैं हेयर वॉश उतना ज़्यादा नहीं करती हूँ और हमें करना भी नहीं चाहिए। वीक में एक ही बार हेयर वॉश करती हूँ और रात को इसको अप्लाई करके सो जाती हूँ और उसके बाद दिन में मैं अपने हेयर को सुबह वॉश कर लेती हूँ। सो आप देख रहे हैं, और इसको अप्लाई करने के बाद मेरे हेयर की जो लेंथ है ना वो भी काफ़ी ज़्यादा मुझे लग रही है। मेरे हेयर लेंथ, एक मिनट में आपको पूरी अपनी हेयर लेंथ दिखा देती हूँ। सो आप देख रहे हैं मेरे हेयर लेंथ काफ़ी फास्टली ग्रो हो रहे हैं मेरे हेयर। और हेयर कट करवाने वाला हो गया है, लेकिन मैं अभी करवाऊंगी नहीं क्योंकि कुछ प्लान है। सो इसलिए अभी मैं अपने हेयर को ग्रो कर रही हूँ। और यस, मेरे हेयर काफ़ी फास्टली ग्रो हो रहे हैं और इस हेयर ऑयल के रिज़ल्ट मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रहे हैं। सो ये है नेचर श्योर का हेयर ग्रोथ ऑयल। 100% नेचुरल है, 100% केमिकल फ्री है और इसके सारे के सारे इंग्रेडिएंट्स नेचुरल है, हमारे हेयर के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। सारी की सारी जड़ी बूटियाँ इसके अंदर हैं। अगर हम चाहें ना कि हम कुछ जड़ी बूटियाँ अपने हेयर में अप्लाई करें, कुछ पाउडर ऐसे अप्लाई करें, तो हम इतने सारे एक साथ अप्लाई नहीं कर सकते हैं। लेकिन इस वाले हेयर ऑयल में आपको सारी की सारी जड़ी बूटियाँ एक ही जगह पे मिल रही हैं। इसमें है भृंगराज, नील भृंगड़ी, महामोही, त्रिफला, तिल, मुलेठी, काफ़ी सारे इसमें नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं। और इसकी शेल्फ़ लाइफ 3 साल के लिए है। इसका प्राइस 339 है और इसके बाइंग लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और 110 ml इसकी क्वांटिटी है। सो इसकी इंटरनल पैकेजिंग कुछ इस तरीके की है। इसके ऊपर भी सारे डिटेल मेंशन है, सारे इंग्रेडिएंट्स मेंशन है। और इसका जो कलर है दैट इज़ थोड़ा सा ग्रीन कलर में है। और इसकी फ्रेगरेंस, जैसे मैंने पहले भी आपको बताया, बहुत ज़्यादा नेचुरल है, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है, एकदम जड़ी बूटी जैसी इसकी फ्रेगरेंस है। मैं इस हेयर ऑयल को ओवरनाइट के लिए अप्लाई करके छोड़ देती हूँ और मॉर्निंग में अपना हेयर वॉश करती हूँ। और इस हेयर ऑयल के ऊपर स्पेशली ये चीज़ मेंशन की गई है कि जब भी आपने अपने हेयर को वॉश करना है ये वाले हेयर ऑयल को अप्लाई करने के बाद, तो आपने कोई भी केमिकल बेस्ड शैम्पू यूज़ नहीं करना है अगर आपको अच्छे रिजल्ट चाहिए। और गाइज, इसके रिजल्ट सीरियसली आपने देख ही लिए हैं। मेरे हेयर इतने शाइनी नहीं थे पहले जितने अब हो गए हैं, और स्ट्रेट भी उतने हो गए हैं क्योंकि इस हेयर ऑयल को अप्लाई करने से पहले मेरे हेयर काफ़ी ज़्यादा वेवी थे, लेकिन अब काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव हो रहा है उनका टेक्सचर। अभी मैं इसको इतना अप्लाई नहीं कर पाई हूँ, 1 मंथ हो गया है, यानी कि 4-5 बार इसको अप्लाई कर चुकी हूँ और आगे भी यूज़ करूँगी क्योंकि मुझे ये बहुत ज़्यादा पसंद आया है। और गाइज़, जब भी आपने हेयर में मसाज करनी है तो कोशिश कीजिएगा कि ये ऑयल आपके हेयर में बहुत अच्छे से अप्लाई हो, आपके स्कैल्प में, हेयर लेंथ में, रूट्स में, टिप्स में काफ़ी अच्छे से अप्लाई होना चाहिए, तभी आपको इसके 100% पॉजिटिव रिजल्ट मिलेंगे। और आपने सर्कुलर मोशन में मसाज करनी है, काफ़ी सॉफ्टली मसाज करनी है। और मसाज करने के बाद आपने अपने हेयर की एक ब्रेड बना के छोड़ देनी है। मैं अभी जूड़ा ही बना रही हूँ क्योंकि इसके बाद अभी मुझे थोड़ा सा काम वगैरह करना है। जब सोने जाऊँगी देन उसके बाद मैं एक लूज़ ब्रेड बना लूँगी, उससे आपके हेयर टूटते भी नहीं हैं। सो यही
एक बेस्ट मेथड है अपने हेयर में ऑयल को अप्लाई करने का। सो ये वाला हेयर ऑयल बेस्ट है, आप गाइस इसको प्लीज़ ट्राई कीजिएगा और मेरे साथ इसके रिजल्ट भी शेयर कीजिएगा। सो गाइस आप बैक से भी मेरे हेयर देख सकते हैं कितने ज़्यादा शाइनी लग रहे हैं, जबकि मैंने कंडीशनर भी अप्लाई नहीं किया था। और मैंने कंडीशनर इसलिए अप्लाई नहीं किया क्योंकि वो भी केमिकल बेस्ड होता है, सो इसलिए मैंने सिर्फ शैम्पू से ही अपने हेयर को वॉश किया था। तो यस, ये थी मेरी आज की वीडियो। आई होप आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो, और आप इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। सो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, लव यू ऑल। और इसको प्लीज़ ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको इसके रिजल्ट कैसे लगे।